पंजाब में सैलाब के बाइस जबाहक अफराद की तादाद 33 हो गई। 20 लाख से ज्यादा अफराद बेघर। 2200 देहात मुतासिर। पंजाब में 3 दरियाओं में सैलाब के बाइस जबाहक अफराद की तादाद 33 हो गई। 20 लाख से ज्यादा अफराद बेघर और 2200 देहात सैलाब से मुतासिर हुए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए डायरेक्टर जनरल प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी PDMA पंजाब अरफान अली काठिया का कहना था कि पंजाब की तारीख के सबसे बड़े सैलाब का सामना करना पड़ रहा है। चुनाव में हैड तरीमों के मुकाम पर 1 घंटे में 1 लाख क्यूसिक का इजाफा हुआ। 1 सितंबर को 7 लाख क्यूसिक पानी हैड तरीमों पर पहुंचेगा। उनका कहना था 2 सितंबर को दरिया रावी का पानी चिनाब में मिलेगा। इस पानी से कबीरवाला खानेवाल के देहात मुतासिर होंगे। ये पानी हेड मोहम्मद वाला मुल्तान को टच करेगा। हेड मोहम्मद वाला और शेरशाह ब्रिज पर मुश्किल आ सकती है। 6 सितंबर को पानी सिंध में दाखिल होगा।